तो आज कुछ शुरू करने वाले पोलिटल किया है बट ज्यादातर बच्चे जो है अमृतसर पोलिटल प्रेफर करते हैं तो मेरा मेन मोटिव सारे बच्चों को समझ लगे जो पंजाबी मीडियम है

और रूल रेगुलेशन सोसाइटी बनाने जो माइंडसैट चल है कि राजनीतिक सिस्टम है उस राजनीतिक प्रणाली है पोलिटिकल राजी है पोलिटिकल राजनीतिक प्रणाली देश समाज राजनीतिक ढांचे राजनीतिक प्रणाली जो है समाज राजनीतिक ढांचे काफी बनाया गया बनाई गई है उसके मीडिया और शासन डिविजन हो कहते हैं उसके लिखियां जो, जो उस उस है उस मतलब उसके किस अकॉर्डिंग काम करती रही है उधर जो शासन है वो शासन की वीडियो किस तरह शासन कर रहा है उस चीज में उन्होंने बोला फिर आज प्रणाली है वो प्रणाली है जो सरकार काम कर है वो प्रणाली है जो सरकार काम काज गवर्नमेंट का जो काम करने का सिस्टम ਸਦਨਾ न्यायपालिका ਕੰਪੋਨੈਂਟ ਕਰੰਦੇ ਟ੍ਰਿਕਟ ਨਿਆਇਕਾਲੇ ਦੀ ਸਥਾਪਿਤ ਜੁਡੀਸ਼ਰੀ ਨਿਆਦਨ ਦਾ ਨੰਦ ਜੁਡੀਸ਼ਰੀ ਦੇ ਨੋਟੀਸ ਬੋਲਿਆ ਐਂਡ ਅਦਰ ਵਿਦਤਨ ਫਾਮ ਦਰਸਤ ਸਮਝਦੇ ਤੋਂ ਅਧਾਰਨ ਤੋਂ ਸਮਾ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਿ ਨਿਆਇਕਾਲੇ ਦੇ ਬਲਕੀ ਤੋਂ ਤਵਾ ਕਿ ਜੋ ਵਰਤਰੀ ਦੀ ਗਣਨ

तो लोग किस तरीके किस माइंडसेट के नाम जो है सरकार को सुन रहे हैं अपने एक सरकार को सुन किस तरह उन्होंने वोटिंग वोट कर रहे हैं या वो चीज़ में निर्धारित करते हैं करते हैं अगर उन्होंने भागीदारी कि होंगी तो आम लोगों की राजनीतिक प्रणाली में भागीदारी किस तरह होंगी भी है लोग जो है अपनी राजनीतिक में किस तरीके देख रहे हैं यह सारी चीज़ें की है एक राजनीतिक प्रणाली है पहली उदाहरण लोकतंत्र प्रणाली जिसमें अपने इंग्लिश स्टूडेंट बोलते हैं

इग्नोर करो इग्नोर करो जैसे हम सब लोग बोलेंगे कि किंग का मुंडा राज चल रहा है और वो भी है डिक्टेटरशिप है तो सारी तो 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 जो सरकारी पावर या राजनीतिक सिस्टम जो आ रहा है वो इसी की व्यक्ति बोल रहे हैं और यूं बोलना भी जाना चाहिए हमारे यहाँ जो राजनीतिक है जैसे राजा राजनीतिक है जिस तरह का आजकल जो है मोनार्क सिस्टम बोल रहे हैं बोल रहे हैं मोनार्क ऐसे सिस्टम

राजनीतिक प्रणाली जो है समाज के अंदर वह विधि है समाज के अंदर एक राजनीतिक प्रणाली एक विधि है जिस तरह की सरकारी अथॉरिटी जिस तरह कि जिन्हों सरकारी अथॉरिटी वालों किए गए फैसले लागू किए जाते हैं सरकारी अथॉरिटी जिस तरह अभी कहने की गवर्नमेंट है वो आम लोगों के अपने फैसले किस तरह लागू करती है इन्होंने डेफिनेशन के अकॉर्डिंग उन्होंने हिसाब में अर्थ है अगले अगले प्रश्न है गुरुदेव लाल जी